डाले ना, नहीं घूम रहा, घूम नहीं रहा है। ठीक है, कपड़े निकालो, बाहर निकालना पड़ेगा। डालना चाहिए था ना। और स्पिन पहले नहीं हो रहा था ना। पूरा मशीन हिलता है, नहीं आवाज आती थी तो नलके क्या ना पानी निकलने वाली।
कपड़ा कम है इसके लिए आपका लगता है? कपड़ा कम है, अगर ऐसा रहता तो दो पे आता ना, सब पानी कम होने में पानी भी देते हैं। उसका बेल्ट खराब था ना, इसकी वजह से। इसमें अच्छा चलता है, फिर 2 दिन के बाद फिर आ जाता है, ऐसा एकदम चला पड़ेगा। हो गया, ठीक है। वर्लपूल वॉशिंग मशीन प्रॉब्लम, ना तो वॉश हो रहे थे ना स्पिन हो रहे थे। तो हमने चेक किया तो उसका बेल्ट पूरी तरह से लूज़ हो चुका था, तो इसकी वजह से लोड नहीं ले रहा था कपड़े डालने के बाद भी। तो हमने बेल्ट चेंज किया और बेल्ट नंबर है 22.5। इस मॉडल में 22.5 का बेल्ट बैठता है। अगर आपका ये मशीन में आवाज़ आता है और लोड नहीं लेता है तो बेल्ट चेक करना ज़रूरी है। कभी कभी बेल्ट ख़राब होने की वजह से भी वॉश और स्पिन दोनों नहीं होता है, हर बार नहीं होता है। मोटर का भी इशू होता है, कैपेसिटर का भी इशू होता है, मगर चेक करना बहुत ज़रूरी है। तो हमने चेक किया, उसमें बेल्ट का इशू था और बेल्ट हमने 22.5 का बेल्ट डाल दिया और प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू। अगर आप मुंबई इंडिया के कोई भी अगर कोने में अगर आप मैकेनिक का काम करते हो तो आप मुझे अपना नंबर व्हाट्सएप कीजिए मेरे नंबर पे। फिर मैं ऑल इंडिया मैकेनिक ग्रुप बनाने वाला हूँ, तो उसमें आपको भी कुछ भी दिक्कत अगर आता है तो आप उसमें आप अपने व्हाट्सएप कर सकते हैं और हम आपके हर सवालों का जवाब देने की हम पूरी कोशिश करेंगे हर पल। तो आप चाहते हो हमारे साथ जुड़ना तो आप अपना नंबर मुझे व्हाट्सएप कीजिए। फिर मैं बहुत जल्दी ऑल इंडिया टेक्नीशियन ग्रुप क्रिएट करने वाला हूँ चैनल। अगर आपको जुड़ना है तो आप जुड़ सकते हो। थैंक यू एंड गॉड ब्लेस यू।